अस्सलाम वालेकुम गाइस, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। गाइस आज हम बात करेंगे कि हम अपने एंड्रॉयड मोबाइल का डेटा, इंटरनेट स्टोरेज और मेमोरी कार्ड की स्टोरेज हम अपने अपने कंप्यूटर या लैपटॉप में कैसे ट्रांसफ़र करेंगे, और वो भी विदाउट किसी केबल के, विदाउट किसी यूएसबी केबल के। तो लेट्स गो स्टार्ट करते हैं गाइस वीडियो को। तो सबसे पहले हम जाते हैं अपने मोबाइल की स्क्रीन पे। मोबाइल की स्क्रीन पर जाते हैं तो हम यहाँ पे एक सॉफ्टवेयर डाउनलोड करेंगे। प्ले स्टोर ओपन किया। प्ले स्टोर ओपन करने के बाद गाइस हमने सर्च बार में गए, सर्च बार में यहाँ पे हमने टाइप किया फाइल। ये देखेंगे तो नीचे वाईफाई फाइल ट्रांसफ़र आ गया। हमने इसको डाउनलोड करना है। शेयर फाइल ट्रांसफ़र एग्रीमेंट, वाईफाई फाइल ट्रांसफ़र। गाइस इस वाली एप्लीकेशन को आपने डाउनलोड करना है, स्मार्ट एंड्रॉइड, ठीक है। तो गाइस हमने इसको किया। एक यहाँ पे इसकी कुछ डिटेल्स दी गई है। यहाँ पे 55,000 व्यूअर्स हैं इसके, 3.9 इसके स्टार रेटिंग है, और यहाँ पे 10 मिलियन डाउनलोड्स हैं। अच्छी रेटिंग है गाइस इसकी। तो इसको हम इंस्टॉल करते हैं। इंस्टॉल पे क्लिक किया, यहाँ पे कुछ परमिशन मांग रहा है, एक्सेप्ट कर लिया। बिल्कुल गाइस ये छोटी सी एप्लीकेशन है, और नहीं है। यहाँ पे अभी ओपन कर लेना है हम इसको। ओपन करने के बाद गाइस इसमें क्या है कि चूज व्हाट टू अलाउ वाईफाई फाइल ट्रांसफर टू एक्सेस स्टोरेज, एक्सेस फोटोज, मीडिया एंड फाइल ऑन डिवाइस। कह रहा है कि अभी आपने कंटिन्यू करना है इसको अपने मेमोरी कार्ड के साथ, और अपने इसको क्या कहते हैं इंटरनल स्टोरेज के साथ। तो हमने इसको कंटिन्यू ही कर लेना है टोटली। कंटिन्यू किया तो यहाँ पे वाईफाई फाइल ट्रांसफ़र इसने कुछ कंडीशन मांगी है, ठीक है गाइस। तो हमने इसको ओके कर लिया। तो यहाँ पे प्रेस बटन टू स्टार्ट, हमने स्टार्ट किया। स्टार्ट करने के बाद फिर परमिशन मांग रहा है हमसे, हमने ओके कर लिया। ओके किया तो गाइस यहाँ पे देखें हमें कुछ यहाँ पे कोड दिया गया है। यहाँ पे ये कोड हमने अपने पास सेव कर लेना है, ठीक है गाइस। तो मैंने इसको सेव करना है अभी। तो गाइस देखिए मैंने इसको अभी सेव कर दिया है। 192.168.0.102.123, ठीक है गाइस। तो ये मैंने कोड अपने पास सेव कर लिया गाइस, ठीक है। हम जाएंगे सीधा गूगल को ओपन किया। यहाँ पे हमारे पास क्रोम ओपन हो गया। यहाँ पे लिखेंगे इसको, ठीक है गाइस। 192.168.0.123 ये हमने किया। तो गाइस सिंपली इसको एंटर करना है। एंटर करने के बाद गाइस हमारे पास ऐसा इंटरफेस आके तो आप देख सकते हैं हमारे मोबाइल ने इसको टच कर लिया। जैसे ये देखिए यहाँ पे मोबाइल का नाम है नोकिया 3 गाइस। ये मेरी स्पेस अवेलेबल इंटरनल स्टोरेज है ये वाली, और बैटरी लेवल मेरा ये वाला बता रहा है, और ये सब ये जो बता रहे हैं सारी डिटेल्स के। तो गाइस यहाँ पे देखिए आपको एंड्रॉइड का जो डेटा है, स्टोरेज है, या आपकी मेमोरी कार्ड की स्टोरेज है, आल कुछ यहाँ पे दिखा रहा है। यहाँ पे डाउनलोड का भी एप्लीकेशन है। यहाँ से अगर इस फाइल को आपने डाउनलोड करना है ना, तो यहाँ पे आप डाउनलोड कर सकते हो। भाई आप ये जो हमने किया ये विदाउट किसी यूएसबी केबल से, ठीक है। ये सिर्फ बस बार कोड के जरिए हमने उसके थ्रू हमने इसको जो है वो कनेक्ट किया, ठीक है। यहाँ पे आप देख सकते हैं, यहाँ पे यहाँ पे एप्लीकेशन देख रहे हैं आप, सारी जितनी है ये मेरे मोबाइल में आ रही है, ठीक है। और वो व्हाट्सएप देखिए, अगर आप ये मीडिया में देखो, वीडियो में वीडियो है। अगर मैं किसी वीडियो को डाउनलोड करना चाहता हूँ, ये एप्लीकेशन सिर्फ जस्ट डाउनलोड है, ठीक है। ये देखिए ये मैंने इस पर क्लिक किया, ये देखिए यहाँ पे डाउनलोड हो गई। जिस पे मैं क्लिक करता जाऊँगा ये डाउनलोड हो जाएगी, ये जिस पे मैं क्लिक करता जाऊँगा ये डाउनलोड हो जाएगी। बस सीधी आपके कंप्यूटर सिस्टम में आपकी मेमोरी में ये चली जाएगी। तो गाइस ये थी आज की हमारी वीडियो। तो इंशाल्लाह उम्मीद है कि आपको हमारी वीडियो अच्छी लगेगी। मिलते हैं नेक्स्ट टेक्निकल वीडियो में मिलते हैं। तो जब तक तो अल्लाह हाफिज़।